नमस्कार दोस्तों, आज की इस शानदार वीडियो में हम IMC के कफ केयर प्रोडक्ट के बारे में जानेंगे। IMC कफ केयर सिरप एक हर्बल कफ सिरप है जो इंटरनेशनल मार्केटिंग कॉरपोरेशन IMC द्वारा उत्पादित किया जाता है। इसमें तुलसी, शहद और अदरक जैसे प्राकृतिक तत्व होते हैं जो कफ को दूर करने और श्वसन तंत्र को शांत करने में उपयोगी होते हैं। ये विभिन्न प्रकार के कफ से राहत दिलाता है और साथ ही साथ सामान्य श्वसन स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। तो चलिए अब जानते हैं IMC कफ केयर सिरप उपयोग करने के 10 बड़े आश्चर्यजनक फायदे क्या हैं। पहला फायदा, कफ से राहत। ये सूखी और उत्पादक कफ सहित विभिन्न प्रकार के कफ से राहत दिलाने में मदद करता है। दूसरा फायदा, उत्सर्जक गुण। सिरप श्वसन तंत्र के मुख्य द्वार पर बने गम को निकालने में सहायक होता है, जिससे सांस लेना आसान हो जाता है। तीसरा फायदा, एंटी इंफ्लेमेटरी। ये गले और श्वसन पथ की सूजन को कम करने में मदद कर सकता है, जिससे तकलीफ में राहत मिलती है। चौथा फायदा, एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल। सिरप में कुछ घटक हो सकते हैं जो श्वसन प्रणाली में संक्रमण से लड़ने में मदद करते हैं। पांचवा फायदा, सूखे कफ से राहत। ये गले पर एक सुखावनी प्रभाव प्रदान करता है जो सूखे कफ के साथ संबंधित तकलीफ को कम करता है। छठवां फायदा, रोग प्रतिरोधक। इसके घटकों में इम्यून सिस्टम को मजबूत करने की ताकत होती है, जिससे श्वसन संक्रमणों के खत्म होने के साथ ही रोगों से लड़ने की क्षमता भी बढ़ती है। सातवां फायदा, प्राकृतिक घटक। IMC कफ केयर सिरप आमतौर पर श्वसन स्वास्थ्य के लाभ के लिए जाने जाने वाले प्राकृतिक जड़ी बूटियों का संयोजन करता है, जो सिंथेटिक दवाओं की तुलना में कम साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। आठवां फायदा, सभी आयु के लिए सुरक्षित। ये अक्सर वयस्कों और बच्चों दोनों के लिए उपयुक्त होता है। परिवार के सभी सदस्यों के कफ के लक्षणों से राहत प्रदान करता है। नौवां फायदा, नॉन ड्रोजी फार्मूला। कुछ कफ दवाओं की तरह IMC कफ केयर सिरप निद्रा की भावना नहीं देता है, जिससे व्यक्ति अपने दैनिक गतिविधियों के साथ जारी रख सकता है। 10वां फायदा, सामान्य श्वसन स्वास्थ्य का समर्थन। सिरप का नियमित उपयोग स्वस्थ श्वसन के कार्य को बनाए रखने और पुनः कफ और सर्दी जैसी बीमारियों को रोकने में मदद कर सकता है। अब जब आपको IMC कफ केयर सिरप के इतने सारे फायदे पता चल गए हैं, तो इसका उपयोग करके अपने श्वसन स्वास्थ्य का ध्यान रखें। धन्यवाद।